और पहले इसके इस जुत्सु को तोड़ दो। ठीक है। ये कैसे हो गया? तुम मेरे पीछे से आए तो मुझे पता कैसे नहीं चला? और तुम लाइटनिंग स्टाइल जुत्सु में एक्सपर्ट हो। हाँ, मैं समझ गया, तुम शारिंगन वाले ककाशी हो। मैं जानता हूँ मेरे चर्चे दूर दूर तक है। अपने नहीं पै गया है शोर मैं काका पर खीना मित्रा जोर नहीं गब्बरू दी भड़क ते काम बदाम